दोस्तों आप लोगों ने तो अभी तक निशु देसवाल भाई के एक्सीडेंट वाला न्यूज सुन ही लिया होगा और यह सुनकर आपको बुरा भी लगा होगा। और जैसा कि आपको पता ही है कि निशु देसवाल भाई के पास 2 ट्रैक्टर थे, जिसमें एक था टोचन किंग जॉन डियर और दूसरा उनकी जान स्वराज। और निशु देसवाल भाई ने अपने इन दोनों ट्रैक्टरों का ड्रैग रेस भी करा रखा है। नहीं, मैं नहीं मानता। तो चलिए फटाफट आपको ड्रैग रेस दिखाता हूँ, लेकिन उसे देखने से पहले आज हर एक ट्रैक्टर लवर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों ये रही वो ड्रैग रेस वाली वीडियो। वैसे आप कमेंट में बताओ कि आखिर इन दोनों में से कौन जीता।